हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस आज की वीडियो में मैं करने जा रहे हैं ट्राई नॉट टू लाफ चैलेंज। 1 लाख मैं स्माइल कर सकता हूँ यार, स्माइल कर सकता हूँ। जोर से पड़ेगा तो बहुत आहिस्ता था। तो चलो चैलेंज को शुरू करते हैं और फर्स्ट वीडियो लगाते हैं। क्या हुआ? क्या हुआ? ये क्या था? नहीं समझ नहीं लगी। चलो तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। समझ नहीं लगी। वाह, मैं स्माइल कर सकता हूँ यार, स्माइल कर सकता हूँ। ओहो यार, क्या हुआ? ये ना क्या हुआ? ये क्या था? नहीं समझ नहीं लगी गाइस मुझे। ओह समझ नहीं लगी। भाई मेरा मुंह। नेक्स्ट वीडियो देखते हैं। ओहो यार, ये ना ओह भाई मेरा मुंह। उसका नेक्स्ट वीडियो सर पे से शैम्पू स्लिप हो गया। देखना, ये देखना। यार एक और टक्कर। इस आ जाऊंगा। उसका सर पे से शैम्पू स्लिप हो गया। मेरा मुंह देखना। चलो ये नेक्स्ट वीडियो देखना। यार एक और टक्कर। What is this? इस आ जाऊंगा। ये मेरा इसमें क्या? चलो नेक्स्ट वीडियो देखते हैं। क्या आ गया? ओ क्या? ये क्या आया? क्या समझ ही नहीं लगी। आया क्या है? इसमें क्या? ओ अच्छा, चूहा आया है। चूहा आया था। ओके, स्माइल में कर सकते हो यार। क्या आ गया? ओ क्या? वाओ, ये क्या आया? क्या समझ ही नहीं लगी। आया क्या है? चूहा आया। चूहा आया था। ओके, स्माइल में कर सकते हो यार। वाओ, यार ये काश में हमारे पास भी चेहरे पर वो ऐसा साइको बंदा नहीं है यार। वो नहीं ऐसे हरकतें कर चलता है। हल्की ले लिया, 2 हल्की मार लिए, एक बराबर डांस। चलो यार ये काश में हमारे पास भी चेहरे पर वो ऐसा साइको बंदा नहीं है यार। वो नहीं ऐसे हरकतें कर इसमें कैसा 2 हल्की मार लिए, एक बराबर डांस। इसमें कैसा यार मुझे हंसी सी आई थी एंड पे जब वो बता हंसा। ये ओ अच्छा, उसने बाथरूम किया हुआ उसने। स्टॉप करो यार, वॉचिंग मुझे आई थी एंड पे जब वो बता हंसा। So he passed 4-hour trip to ये ओ अच्छा, उसने बाथरूम किया हुआ उसने। स्टॉप करो, वॉचिंग माय फ्रेंड really fast to go party. इसमें क्या है? So he passed 4-hour trip to
उसमें क्या है? मैंने सिया नहीं, वो चीखा मारने लगी। इसमें क्या है? ये नहीं है ट्राई नॉट टू लाफ। और बीच में थोड़ी बहुत बनी थी, मैं दूसरी वीडियो लगा। मैं थोड़ी सी देखी भी, यार मैंने देखी भी यार, मैंने नहीं देखी भी, मेरे कज़न ने देखी। मैंने सच्ची में नहीं देखी भी यार, ये नहीं है ट्राई नॉट टू सच्ची में लाफ। आप लोग। और बीच में थोड़ी बहुत बनी थी, मैं दूसरी वीडियो लगा। ओ भाई, उसका मुंह फट गया उन्हें। ठो आँख में लग गया। अच्छा, मैं थोड़ी सी देखी भी, यार मैंने देखी भी यार, मैंने नहीं देखी भी, मेरा कज़न ने स्माइल थे सन यार, मैंने सच्ची में नहीं देखी भी। छक्का मारेगा शीशा, सच्ची में आप लोग देखने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ। मुझे तो लगा तो छक्का मार के शीशा तोड़ देगा। उसने तो अपने पापा की गर्दन या गदा तोड़। चलो अगला। ये क्या? आँख में लग गया। एक स्माइल थे सन यार, छक्का मारेगा शीशा। ओह ये तो देखने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ। मुझे तो लगा तो छक्का मार के शीशा तोड़ देगा। उसने तो अपने पापा की गर्दन या गदा तोड़। चलो अगला। ये क्या? वो आपने देखा बेचारा भी से। ठीक, मेरा मुंह लाल हो जाना खा। ओह ये फट। ओह बैक फ्लिप। वो आपने देखा बेचारा भी से, मेरा मुंह लाल हो जाना खा। यार मेरा से कम उनके लिए, बेचारों के लिए रहम ज़्यादा आ रहा है। ओह बैक फ्लिप। मुंह गया उसका। फट गया। अगले का बिगाड़ लिया। बैक फ्लिप। ओ ये मैंने शायद देखी है, ऐसा नहीं, मैंने देखी भी थी वो। वाओ यार मेरा से कम उनके लिए रहम ज़्यादा। I'm okay. मुंह गया उसका। अगले का भी काट लिया। ये लास्ट वीडियो। ओ ये मैंने शायद देखी है। What is this behavior पूजा? ऐसा नहीं, मैंने देखी भी थी वो। वाह बस चलो आज की वीडियो के लिए ओ I'm okay. Oh. ये लास्ट वीडियो।
व्हाट इज दिस बिहेवियर पूजा? तो गाइस चलो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। क्योंकि 10 मिनट की वीडियो बन चुकी है। ओके सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।